कहा जाता है कि एक चिकन का हेड इतना ज्यादा स्टेबल होता है कि ये महंगी से महंगी कैमरा स्टेबलाइजर्स को भी टक्कर दे सकता है। ये देखने के लिए इन लोगों ने एक छोटा कैमरा एक चिकन के हेड पर बांधा और उसे एक बोट के सामने रख दिया। फिर इन्होंने धीरे धीरे बोट की स्पीड बढ़ाई। जब उन्होंने फुटेज देखा तो वो इतना स्मूथ था कि लगता था जैसे किसी प्रोफेशनल स्टेबलाइजर का इस्तेमाल किया गया हो। लेकिन ये लोग यहाँ नहीं रुकते। उन्होंने चिकन को स्काई डाइविंग पर ले जाया, फिर इसे एक मोटरसाइकिल पर बांधा मोटर रेसिंग के लिए और एक कायाक पर रखा जब वो वाटरफॉल से नीचे जा रहा था। हर बार जब उन्होंने फुटेज देखा तो उन्हें हैरानी हुई कि स्टेबलाइजेशन कितना बेहतर था। अब इस चिकन के लिए एक छोटा सा लाइक तो बनता है।